दुर्गा जी के मंदिर में दर्शन करने के पश्चात काली जी, उसके बाद भैरव जी का दर्शन जरूर करना चाहिए। इसको ऐसा बता दें कि तीनों का दर्शन करने से एक त्रिकोण पूरा होता है। त्रिकोण का अपना एक अलग ही महत्व है। जैसे हम वैष्णो देवी जाते हैं दर्शन करने के लिए, वैष्णो देवी के दर्शन करने के पश्चात ऊपर में भैरव जी का मंदिर है। बिना देवी का दर्शन तब तक पूर्ण नहीं माना जाता जब तक कि भैरव जी का दर्शन न किया जाए। तो उसी प्रक्रिया में आज नवरात्रि की अष्टमी तिथि 26 सितंबर 2009 शारदीय नवरात्र का सीजन चल रहा है। बनारस में आया हुआ हूँ विवेकशुला, आपको चुनार का दर्शन करा रहा हूँ। चुनार के आसपास के रमणीक धार्मिक स्थलों का दर्शन करा रहा हूँ। इसमें मेरे मित्र राजेश और दीपनारायण यादव जी का बहुत बड़ा सहयोग है। हमारा छोटा सा प्रयास है इस सब दर्शन कराने का उद्देश्य और एकमात्र बस यही है कि चुनारगढ़ का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार हो, अधिक से अधिक संख्या में चुनार में लोग आने दर्शन करें। केवल किला दर्शन करने जाते हैं लोग, लेकिन दुर्गा जी के बारे में नहीं जानता कि चुनार में दुर्गा जी का दिव्य मंदिर नहीं है।